हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ Redmi Note 7 Pro के बारे में, जो कि Xiaomi की तरफ से निकल कर आता है। यहाँ पे आपको मिल जाता है काफ़ी अच्छा स्पेसिफिकेशंस, बिल्कुल लो बजट में, लो प्राइस में आपको मिल जाता है। इस प्राइस सेगमेंट में आपको दूसरी कंपनी का ऐसा स्पेसिफिकेशन नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पर Xiaomi ने तो कमाल ही कर दिया, मतलब फ्लैगशिप लेवल का एक कैमरा दे दिया है, दूसरी आपको बैटरी दी गई है और साथ में आपको इसका ग्लास पैनल दिया गया है, आपका गोरिल्ला ग्लास। तो काफ़ी अच्छा होने वाला ये फ़ोन आपके लिए। अगर आपका बजट 10,000 से 15,000 है तो ये फ़ोन आप बिल्कुल आसानी के साथ परचेस कर सकते हैं MI स्टोर पे। तो चलिए इसकी स्पेसिफिकेशन में नजर डालते हैं। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और लाइक कर दें वीडियो को। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आपको यहाँ पर दिया गया फ्रंट कैमरा 13 मेगापिक्सल का AI पोर्ट्रेट मोड के साथ, और आपको साथ में मिल जाता है AI ब्यूटीफाई, जो कि काफ़ी स्टैंडर्ड लेवल का कैमरा होने वाला है। अगर हम बात करें इसके रियर कैमरा की, तो आपको यहाँ पर मिल जाता है 48 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल का डुअल सेटअप कैमरा, और साथ में आपको मिल जाता है यहाँ पे डॉट नॉच, जो कि डिस्प्ले है आपका फुल HD प्लस का डॉट नॉच डिस्प्ले 6.3 इंच का गोरिल्ला ग्लास 5 प्रोडक्शन के साथ, जो कि सुपीरियर क्वालिटी Xiaomi की तरफ से दिया गया है। आपको बैक पैनल पे भी गोरिल्ला ग्लास 5 मिलेगा और फ्रंट पे भी गोरिल्ला ग्लास 5 मिलेगा, जो कि काफ़ी ड्यूरेबल होने वाला है आपका फ़ोन। चलिए हम बात करते हैं इसकी बैटरी के बारे में। तो बैटरी आपको दी गई है यहाँ पे 4000 mAh की बैटरी, साथ में आपको दिया गया है क्विक चार्जिंग सपोर्ट, साथ में आपको मिल जाता है टाइप सी पोर्ट। तो भैया यहाँ पे सारी चीज़ अच्छी है, एक फ्लैगशिप ग्रेड का फ़ोन दिख रहा है। आप फ्लैगशिप तो कह नहीं सकते, लेकिन फ्लैगशिप लेवल का है। इस प्राइस सेगमेंट में आपको दूसरा फ़ोन नहीं देगा, दूसरी कंपनी में नहीं मिलेगा। तो चलिए हम बात करते हैं आगे। यहाँ पे आपको मिल जाता है यहाँ पे फेस रिकॉग्निशन, सेल्फी टाइमर, और साथ में आपको यहाँ पे मिल जाता है फिंगरप्रिंट सेंसर, फेस अनलॉक, और यहाँ पे साथ साथ दिया गया है आपका 3.5 mm का हेडफोन जैक भी। तो ये सही चीज़ है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये Xiaomi का जो खुद का ये है IR ब्लास्टर, ये चीज़ नहीं निकालता है अपने फ़ोन से, ये बहुत सही चीज़ है। अगर आप रूम पे हो और आपका रिमोट आपके पास नहीं है, तो ये IR ब्लास्टर काफ़ी काम की चीज़ होने वाली है, काफ़ी काम की चीज़ होती है। तो चलिए हम बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो फाइनल प्राइस निकल कर आता है यहाँ पे 4 GB और 64 GB का 13,999 रुपये, और अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं 6 GB और 128 GB वेरिएंट, तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा 16,999 रुपये। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। लास्ट में आपको ये बता दूं कि सेल इसका स्टार्ट होगा 13 मार्च 12 PM MI स्टोर पे। अगर आप ये फ़ोन परचेज़ करना चाहते हैं तो आप ठीक 12 बजे अपना सारा वो काम वाम छोड़कर ये फ़ोन परचेज़ करने के लिए बैठ जाओ, क्योंकि इसका सेल जो है ना 2 मिनट में ख़त्म हो जाता है। इवन आप लास्ट टाइम अगर देख लें Redmi Note 7, तो Redmi Note 7 क्या न्यूज़ आ रहा था, 2 मिनट में इन्होंने 2 लाख यूनिट सेल करा है इंडिया में। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।